हेलो फ्रेंड, जैसे कि आप सब देख सकते हैं, ये आपका स्टील का हुआ राउंड पिंजरा और ये आपका हुआ गेट। इसमें आपका लॉक सिस्टम दिया गया है। इसमें आप ताला मार सकते हैं और इससे आप गेट को आसानी से खोल या बंद कर सकते हैं, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं। और इसका एक अंदर तरफ हुआ 2 बाटी लगा हुआ है, यहाँ पे एक यहाँ पे, और ये आपका रॉड हुआ है जिस पे आपका पंछी बैठेगी। और देखिए आप यहाँ पे चक्का लगा हुआ है, 3 ठो चक्का लगा हुआ है। और अब देखिए यहाँ पे काफ़ी खूबसूरत दिखाई दे रही है ये वाला। जैसे कि आप इसमें दूसरा